अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सारे दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम दोस्तों अपनी ज़मीन तैयार कर रहे थे। ये देखें ट्रैक्टर चल रहा है और मैंने सोचा कि आपको दिखाते हैं जी NH गाज़ी ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखें रूटावेटर चला रहे हैं यहाँ पे। ये हमने कमाद के लिए तैयार करना है खेत, तो इसमें पहले 2 दफ़ा हल चलाए हुए हैं इस खेत में। ये देखें ये मिट्टी थोड़ी सी खुश्क हो गई है, तो अब इसमें रूटावेटर चला रहे हैं ताकि ये थोड़ी सी और नरम हो जाए और बारीक हो जाए मिट्टी, तो अच्छे तरीके से इसमें कमाद की बिजाई हो सकती है इस तरह। ये देखें ये अभी इतनी मुलायम नहीं है, तो यहाँ पे कमाद अच्छी तरीके से होगा नहीं। तो इसमें पहले रूढ़ी डाली हुई थी, ऊपर से 2 दफ़ा हल चला के अब रूटावेटर चला के तो यहाँ पे खेत तैयार कर रहे हैं। तो मैंने सोचा दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कर दूँ और आपको ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस भी चेक करवाते हैं। 54 कटर रूटावेटर है पीछे और ट्रैक्टर माशाल्लाह 24 मॉडल है, तो आप दोस्तों को दिखाते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए करें, वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें। ट्रैक्टर माशाल्लाह दोस्तों बहुत अच्छा चल रहा है जी। ये देखिए ज़मीन खुश्क हुई पड़ी है, बहुत ज़्यादा ज़ोर लग रहा है इंजन का, लेकिन फिर भी ट्रैक्टर नया है और खींच रहा है उसको पूरे ज़ोर के साथ। अगर छोटा ट्रैक्टर होता है मैसी 240, वो तो इसको नहीं चला सकता इतने रूटावेटर को, इसीलिए बड़ा ट्रैक्टर हमने लगाया है यहाँ पे, क्योंकि ये सारी अच्छी तरीके से हो सके खेत तैयार। ये देखें तकरीबन आधे से ज़्यादा हो गया और थोड़ा सा रह गया। ये मुकम्मल करने के बाद वीडियो बनाने का मकसद आप दोस्तों के साथ यही था कि आप इसकी परफॉर्मेंस देखते।